वैसे तो कुत्ते अपने लॉयल्टी के लिए जाने जाते हैं, जो वक्त आने पर अपने ओनर के लिए अपनी जान तक दे देते हैं। लेकिन आप जानकर हैरान रह जाएंगे, आंद्रे लंबोगा नाम का एक इंडोनेशियन आदमी था जिसको ईद की छुट्टी मनाने बाहर जाना था। जाने से पहले उसने अपने 9 पेट डॉग्स को 2 हफ्तों के लिए घर में बंद करके चला गया, वो भी बिना कुछ खाने को दिए। भूख की वजह से उसके कुत्ते जंगली हो चुके थे और उन सब ने अपने झुंड के 2 कमजोर कुत्तों को मारकर खा गया। और जब आंद्रे वापस आए तो बचे हुए वो 7 कुत्ते आंद्रे को नोच नोच कर खा गए। पुलिस के मुताबिक आंद्रे का स्कल उसके किचन में और उसकी बॉडी उसके घर के सामान में पाई गई।